आनंद बॉस, आपका कॉल आ रहा है, प्लीज पिक अप द कॉल। हेलो मिस्टर आनंद, कहाँ पे हो आप? आपसे किन्हीं को बहुत ही अर्जेंट बात करना है, प्लीज आप अपना थोड़ा सा वक्त निकालिए और जल्द से जल्द कॉल उठा लीजिए, वरना आपका कॉल कट जाएगा। मिस्टर आनंद प्लीज पिक अप द कॉल। आनंद जी कहाँ पे हैं आप? आपसे किन्हीं को बहुत ही जरूरी काम पड़ गया है, प्लीज आप अपना थोड़ा सा वक्त निकाल कर कॉल उठा लीजिए, वरना आपका कॉल कट जाएगा। मिस्टर आनंद प्लीज पिक अप द कॉल। आनंद जी आपसे किन्हीं को बहुत ही जरूरी बात करना है, प्लीज आप कॉल उठा लीजिए ना।